हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दैट इज ऑल अबाउट लिटरेचर। सो इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अ लिटरेरी वर्क द लिबरल इमेजिनेशन एंड अपोजिंग सेल्फ बाय लियोनल ट्रिलिंग। दिस इज द वर्क इंक्लूड्स इन लिटरेरी क्रिटिसिज्म, सो दिस इज द इम्पोर्टेंट वन। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल गिव ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द ट्रिलिंग एंड आफ्टर दैट वी विल डिस्कस ऑन दिस टॉपिक। सो ट्रिलिंग वॉज एन अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिक, राइटर, एसेइस्ट एंड टीचर। ही हैड डन हिज PhD ऑन मैथ्यू अर्नोल्ड इन 1983। ही वॉज द फर्स्ट ज्यूइश प्रोफेसर इन कोलम्बिया यूनिवर्सिटी इन इंग्लिश डिपार्टमेंट। ही वॉज ऑल्सो एसोसिएटेड विद टू लिटरेरी मैगजीन्स दैट वर पार्टीशन रिव्यू एंड न्यूयॉर्क इंटेलेक्चुअल्स। पार्टीशन रिव्यू इज ऑल्सो कॉल्ड एंटी स्टालिनिस्ट मार्क्सिस्ट मैगजीन बिकॉज ट्रिलिंग वॉज ऑल्सो एसोसिएटेड विद मार्क्सिस्ट क्रिटिसिज्म। ही वॉज द सपोर्टर ऑफ मार्क्सिस्ट बट ही वॉज एंटी स्टालिनिस्ट। His works are Liberal Imagination, that is 1950, The Opposing Self, 1955. These two works are focusing on the conflict between self-definition and influence of culture. कि कैसे conflict होता है खुद की जो definition और जो culture है, जो society का culture और हमारे जो opinion है उनमें कितना conflict है, वो इन two works में show हुआ है। Then third work is Freud and Crisis of Our Culture, 1955. Then A Gathering of Fugitives, 1956, Beyond Culture, 1965. This work is the collection of essays that concerning modern literary and cultural attitudes towards selfhood. ये एक collection है essays का. Then The Selected Letters of John Keats. These are the most important works of Lionel Trilling. Now, when we talk about this work, Liberal Imagination, this is the full name of this work is that Essays on Literature and Society. This work is the collection of 16 essays. Actually, these 16 essays were published individually earlier, but in this work, Liberal Imagination, he compiled all 16 essays in this work. So I hope you understood this one. So these are the important one. You have to remember these essays. कौन कौन से essays हैं जिन उनको आपको remember करना पड़ेगा, वो है Reality in America, Sherwood Anderson, then third है Freud and Literature, then Princess Casamassima, The Function of Literary, The Function of Little Magazine, Huckleberry Finn, Coupling, The Immortality Ode, Art and Neurosis, The Sense of the Past, Tactics Now, Manners, Morals and the Novel, The Kinsey Report, F. Scott Fitzgerald, Art and Fortune, The Meaning of a Literary Idea. So these are the 16 works, and in these works you have to remember some most important essays are that one is Reality in America, then Freud and Literature, then Huckleberry Finn, then Immortality Ode, then Art and Neurosis, Manners and Morals and the Novels, then Art and Fortune and the Meaning of a Literary Idea. These are the most important works or most important essays in this Liberal Imagination. Now we come to the second one, The Opposing Self. There are 9 essays in criticism. Here are 9 essays. They are, this is the poet. This is the poet. I hope you understood this one. The Poet as Hero, Kids in His Letters, Little Dorrit, Anna Karenina, then William Dean Howells and the Roots of Modern Taste, The Bostonians, Wordsworth and the Rabbis, George Orwell and the Politics of Truth, Flaubert's Last Testament and Mansfield Park. So these are the important one. Here, first one is important one is the Poet as Hero, then Anna Karenina, then Bostonians, then Wordsworth and the Rabbis and Mansfield Park. These are the important one. Actually, this whole work, like the Liberal Imagination, the Opposing Self, these are the two different collection of essays, but here we have to read compiled way. So you have to remember all the essays. Now we come to the most important things about this work. First of all, you have to understand some text or some
terms that you can better understand this work, because this is the little bit complex topic of this literary criticism. So पहला है liberalism. लिबरलिज्म को आपको समझना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि जो टाइटल है टॉपिक का द लिबरल इमेजिनेशन, उससे आपको समझना पड़ेगा कि किस चीज़ पे एम्फेसाइज कर रहा है फ्रिलिंग. तो यहाँ लिबरलिज्म, लिबरलिज्म का मीनिंग ये है, वो है पॉलिटिकल एंड मॉरल फिलोसफी बेस्ड ऑन लिबर्टी, कंसेंट ऑफ गवर्न एंड इक्वलिटी बिफोर लॉ. या कंसेंट ऑफ गवर्न का मतलब है जो गवर्नमेंट है जो रूल कर रही है वो कैसे इक्वल रख सके हर किसी के लिए, जो रूल्स बनाती है रेगुलेशन बनाती है वो सबके लिए इक्वल हो. तो वो क्या होता है, लिबरलिज्म होता है. जो क्या है लिबरलिज्म है, सीक्स टू रिप्लेस द नॉर्म्स ऑफ हेरिडिटी प्रिविलेज एब्सोल्यूट मोनार्की डिवाइन राइट्स ऑफ किंग्स ट्रेडिशनल कंजर्वेटिज्म. कहने का मतलब है कि जो लिबरलिज्म है या लिबरलिस्ट है वो क्या मानते हैं कि जो सोसाइटी है उसमें जितने भी राइट्स बने या जितने भी लोग हैं वो सब क्या है, इक्वल है, और ऐसा कोई नहीं है जिनको प्रिविलेज मिला हो. हर एक के पास में अपना राइट है, वो है लाइफ का राइट, अपना खुद का सोचने का लाइफ राइट, वो क्या है लिबरलिज्म. आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. नाउ सेकेंड वन इज साइको एनालिटिकल क्रिटिसिज्म. क्यों? क्योंकि जो ट्रिलिंग है उसने जो दो वर्क लिखे हैं द लिबरल इमेजिनेशन एंड द अपोजिंग सेल्फ, वो किस वे से है, वो साइको एनालिटिकल एनालिसिस है उन दोनों वर्क में. बिकॉज ये जो सारे कंपाइलेशन में जो एसेज हैं इनको एनालिसिस किया है किस थ्रू से, साइकोलॉजी के थ्रू से इनको एनालिसिस किया गया है इन वर्क्स को. तो साइको एनालिटिकल क्रिटिसिज्म मीन्स वो वर्क डील्स विद अ वर्क ऑफ लिटरेचर primarily as an expression of state of mind and the structure of personality of individual author. Psychoanalytical criticism क्या करता है, एक work होता है literature का, work होता है जो author होता है उसकी personality, जो author ने work publish किया है या जो भी write किया है उसको एक observation करना किस तरीके से psychoanalytical थिंग्स से, उनकी पर्सनैलिटी को उनको ऑब्जर्व करना. जहाँ पे फ्रॉयड हैड डेवलप्ड द डायनेमिक फॉर्म ऑफ साइकोलॉजी कॉल्ड साइको एनालिसिस एज ए प्रोसीजर फॉर द एनालिसिस और एंड थ्योरी ऑफ न्यूरोसिस. जो फादर ऑफ साइको एनालिटिकल क्रिटिसिज्म है वो कौन है, फ्रॉयड है, और फ्रॉयड ने ही इस थ्योरी को डेवलप किया. यहाँ पे अदर थिंग्स इज दैट न्यूरोसिस क्या है, जो मेंटल डिस्टर्बेंस है या माइंड कैसे वर्क करता है वो क्या है, साइको एनालिटिकल थिंग्स है. यहाँ पे फ्रॉयड प्रपोजेज दैट लिटरेचर एंड अदर आर्ट्स लाइक ड्रीम एंड न्यूरोटिक सिम्टम्स कंसिस्ट ऑफ द इमेजिंड और फैंटेसाइज्ड फुलफिलमेंट्स ऑफ विशेज दैट आर अदर डिनाइड बाई रियलिटी और प्रोहिबिटेड बाई द सोशल स्टैंडर्ड ऑफ मॉरलिटी. वो वर्क, वो जो आर्ट है, मीन्स यहाँ पे ट्रिलिंग जो पोएम्स है या फिर ऑथर की जो वर्क्स है उनको क्या बोलेगा, आर्ट से यूज करेगा, मतलब उनके लिए सिंबलाइज करेगा आर्ट. तो आर्ट है जो आर्ट्स है वो क्या दिखाते हैं, क्या शो करते हैं, एक ऑथर की जो न्यूरोटिक सिम्टम्स है, जो इमेजिनेशन है, जो विशेज है, अनफुलफिल्ड डिजायर्स है, वो क्या करते हैं, प्रोजेक्शन करते हैं अपने वर्क्स में. तो वो ही इनमें दिखाया है. और यहाँ पे एक और बात है, जो ट्रिलिंग है उन्होंने जो कंपेयर किया है या फिर फ्रॉयड ने जो कंपेयर किया है, जो साइकोएनालिटिकल थ्योरी दी है उनमें सबसे ज़्यादा जो रोमांटिक एरा के जो राइटर्स थे या पोएट थे उनको लेके साइकोएनालिटिकल थ्योरी दी, मींस उनको ही उनमें यूज किया है साइकोएनालिटिकल थ्योरीज में. जैसे इन दिस एसेज रोमांटिक एरा राइटर्स वर द बेस्ट टारगेट. वो क्या थे, बेस्ट टारगेट थे किनके लिए, साइकोनालिटिकल एनालिसिस के लिए. और इसीलिए जो राइटर्स थे वो क्या करते थे, रीजनेबल थिंग्स देते थे जिससे वो जो एक्सेंट्रिसिटीज थी उनको एक्सप्लेन कर सके राइटर्स की. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. नाउ वी विल टॉक मोर अबाउट अदर थिंग्स दैट इज दैट In this work, Trilling explores the theme of liberalism by looking closely at the relationship between literature, culture, mind and imagination. Trilling ने क्या किया है, एक theme दी है कि liberalism की theme दी है इस पूरे essay में, जहाँ पे culture, imagination इन सब का amalgamation है. Trilling support करते हैं इस work में किसको, power of love को. Power of love कैसे, जो works हैं Henry James, Mark Twain,
F. Scott Fitzgerald एंड वर्ड्सवर्थ फ्रॉयड, इनके जो वर्क्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा एम्फेसिस किन पे है, लव पे एम्फेसाइज है, और इसीलिए ट्रेलिंग ने वो कॉन्सेप्ट यहाँ पे लिया है. देर आर अ सीरीज ऑफ एसेज रेदर देन एज द यूनिफाइड स्टडी इफ अ पर्टिकुलर ऑथर और नैरोली डिफाइंड टॉपिक. यहाँ इस पूरे के पूरे जो वर्क है मीन्स द लिबरल इमेजिनेशन एंड अपोजिंग सेल्फ में, ऐसा नहीं है कि जो जितने भी 16+9 एसेज हैं उनको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से या फिर उनके लिए अलग अलग से एक्सप्लेन किया हो, ऐसा नहीं है. उन सबको यूनिफाइड वे में यहाँ पे शो किया है कि इन सब टॉपिक्स या इन सब एसेज में क्या मेन प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम ये है, वो है साइकोएनालिटिकल या साइकोलॉजी की प्रॉब्लम है, या फिर कैसे एक राइटर है, या फिर राइटर को यहाँ पे आर्टिस्ट शो किया है ट्रेलिंग में, उसकी प्रॉब्लम ये है कि वो अपने वर्क्स में जो अपना माइंड है या मीन्स अपना जो अनकॉन्शियस थिंग में जो उनकी बात चलती है या फिर जो सप्रेस थिंग्स है उनको शो नहीं करके सोसाइटी के अकॉर्डिंग वो जो वर्क है वो लिखते हैं. इसीलिए यहाँ पे उनका डीपर जो एनालिसिस है वो यहाँ शो किया है ट्रेलिंग ने. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. यहाँ क्या बोला है, ओनली इमेजिनेशन कैन गिव अस एक्सेस, दिस इज एक्सेस एंड इनसाइट इनटू रेल. जो यहाँ पे किसकी बात की है, इनसाइट की बात की है पोएट ने यहाँ पे. इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें जो ऐसे है इन रियलिटी इन अमेरिका, फर्स्ट ऐसे इन दिस लिबरल इमेजिनेशन, वहाँ पे ट्रेलिंग क्रिटिसाइज करता है पर्टिकुलर राइटर को, वी एल पैरिंगटन, और उसका जो वर्क है मेन करंट्स इन अमेरिकन दो. एंड उस वर्क को क्रिटिसाइज इसलिए करता है क्योंकि वो पोस्ट वर्ल्ड वॉर वर्क है जिसमें एक्सट्रीमिटी या फिर सिविल जो वॉर है उस पे ज़्यादा सपोर्ट किया किसने, पैरिंगटन ने. जबकि जो ट्रेलिंग है वो सपोर्ट करता है इमेजिनेशन को, इंडिविजुअल थिंग्स को सपोर्ट करता है. इसीलिए वी एल पैरिंगटन को क्या किया है, उन्हें क्रिटिसाइज़ किया है, जबकि वाइल प्रेज किया है हेनरी जेम्स को. क्यों, क्योंकि हेनरी जेम्स के जो वर्क्स हैं वो कैसे साइकोलॉजिकल वर्क्स हैं जिसमें इमेजिनेशन पे ज़्यादा एम्फेसाइज किया है. यहाँ पे जो राइटर है मीन्स ट्रेलिंग है वो एडवोकेट करता है जेम्स की थ्योरी को और उसके नॉवेल्स को. उनको एक टर्म दिया है, एक मोरल माइंड का एक टर्म दिया है, विद एन अवेयरनेस ऑफ ट्रेजिडी आयरनी एंड मल्टीट्यूडिनस डिस्टिंक्शन. बोला है कि वो कैसी हैं, अमालगमेशन है. जो हेनरी जेम्स की जो वर्क्स हैं वो क्या है, अमालगमेशन किसके, ट्रेजिडी की, आयरनी की एंड मल्टीट्यूडिनस डिस्टिंक्शन की. जो जेम्स के नॉवेल्स हैं जैसे जो एक और वर्क है प्रिंसेस कैसमेसिमा, यहाँ प्रिंसेस कैसमेसिमा यू कैन सी दिस इज़ द वन, दिस इज़ यहाँ पे क्या है, इसमें पॉलिटिकल रियलिटी को शो किया है. जहाँ पे जो करेक्टर है हाइकिंथ वो क्या है, पॉलिटिकल जो कंजर्वेटिज्म है या फिर कैसे इन्फ्लुएंस करती है पूरी सोसाइटी को जो जो पॉलिटिकल रियलिटीज़ है या पॉलिटिक्स है वो. यहाँ पे जेम्स है वो क्या करते हैं, ब्रिलियंटली प्रिसाइज रिप्रेजेंटेशन ऑफ सोशल एक्चुअलिटी रेडिकल पॉलिटिक्स यहाँ शो किया है इस वर्क में, जो क्या करता है पूरी सोसाइटी को ही इन्फ्लुएंस करता है. इसके अलावा अगर हम देखें अनदर वर्क मैनर्स मॉरल एंड द नोवल, इसमें क्या है, ट्रिलिंग क्वालिफाइज हिज स्ट्रेस ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ रियलिटी फॉर द नोवल बाई टर्निंग इट इन टू द क्वेश्चन ऑफ रियलिटी. यहाँ पे मैनर्स की बात की है, मॉरल्स की और नोवल्स की बात की है, जो क्वालिफाई किसको करता है, इम्पोर्टेंस ऑफ रियलिटी को क्वालिफाई करता है. मीन्स कैसे रियलिटी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और इसमें परपेचुअल क्वेस्ट फॉर रियलिटी को शो किया है इस वाले ऐसे में. यहाँ पे सोशल जो रियलिस्ट हैं उनको एक टास्क दिया गया है नॉवल में कि वो रिप्रेजेंट करे फॉर कंडेमनेशन एंड इमेज ऑफ सोसाइटी. कहने का मतलब है कि जो सोसाइटी में थिंग्स है उनको कंडेम करना इस ऐसे में शो किया है. कैसे एक नॉवल है मीन्स ये जो नॉवल है इसको डिफाइन किया है ट्रिलिंग ने कि ये एक
परफेक्ट व्हीकल है फॉर चैलेंजिंग द स्टेरिलिटीज ऑफ सिस्टमेटिक थिंकिंग एंड फॉर अपोजिंग डोगमेटिज्म. जो सिस्टम्स हैं सोसाइटी में, जितने भी सिस्टम्स हैं, नोवल वो क्या करता है, उनको चैलेंज करता है. या फिर जो डोगमेटिज्म है, डोगमेटिज्म में मतलब जो बहुत ज़्यादा कट्टर धर्म के प्रति कट्टर हो, रिलीजन के प्रति कट्टर हो, उनको क्या करता है, अपोज करता है. क्यों? क्योंकि जो नोवल होता है वो इंडिविजुअली लिखा जाता है, राइटर के द्वारा अपने इंडिविजुअल थॉट्स लिखे जाते हैं, जिनमें जो क्या करता है, चैलेंज करता है या अपोज करता है उनको. और ये क्या करता है, डील्स विद द स्टेट ऑफ इंडिविजुअल इन मॉडर्न सोसाइटी थ्रू एनालिसिस. ये क्या करता है, इंडिविजुअल को शो करता है इस मॉडर्न सोसाइटी में, उसको एनालिसिस करता है. और ओनली जो इमेजिनेशन है वही क्या करती है, हमें एक्सेस देती है किसका, इंसाइट का और रियलिज्म का. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. अगर हम बात करें अदर वर्क्स की, तो उनमें भी अदर अदर थिंग्स हमें शो किया है. जैसे इमोर्टलिटी ओड है, तो यहाँ पे जो ट्रिलिंग है वो क्या बोलता है कि इमोर्टलिटी ओड में जहाँ पे जो सेंस है या फिर रिमेम्बरेंस है, मीन्स वर्ड्स वर्थ ने क्या किया था कि जो 5 ईयर पहले जिस जगह पे आए थे वही जगह पे अब वो आ रहे, तो वहाँ पे वो चीज़ें नहीं मिल रही, इस वजह से वो क्या बहुत ज़्यादा सैड है. तो उन चीज़ों को यहाँ शो किया है कैसे, एक साइकोनालिटिकल परस्पेक्टिव से. इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो ट्रिलिंग के जो वर्क्स है वो क्या करती है, डील्स विद द राइटर्स एंड थिंकर्स ऑफ द 19th century. जो 19th century के जो राइटर हैं उन पे ही फोकस है ट्रिलिंग का. क्यों? क्योंकि फ्रॉयड के जो वर्क है वो भी किस पे फोकस था, रोमांटिक्स पे. क्योंकि अगर हम देखें रोमांटिक एरा को, तो रोमांटिक एरा का जो स्पैन है वो क्या है, 1785 से लेके या 89 से लेके 1837 तक है. उस एरा में, क्योंकि उससे पहले क्या था, एज ऑफ सेंसिबिलिटी बोल सकते हैं या फिर एज ऑफ रेस्टोरेशन एज बोला जा सकता है, तो उस एज में इतना ज़्यादा इंडिविजुअल पे फोकस नहीं था, रैशनलिटी पे फोकस था. जबकि जब रोमांटिक एज की बात करते हैं तो इंडिविजुअल पे ज़्यादा फोकस है, उसके इमेजिनेशन पे ज़्यादा फोकस है, escape from reality. जो राइटर्स है रोमांटिक एरा का, वो क्या करना चाहते हैं, escape from reality और नेचर के क्लोज जाना चाहते हैं, क्योंकि वो खुद को जानना चाहते हैं, नो योर सेल्फ. तो ये जो थिंग है, इसी वजह से जो, क्योंकि इमेजिनेशन कहाँ आती है, वहाँ आती है जहाँ पे माइंड अनकॉन्शियसनेस की बात हो, मीन्स जहाँ अनकॉन्शियस या सप्रेस्ड जो माइंड है उसमें जो वर्क्स होता है वही तो आपके इमेजिनेशन या फिर ड्रीम्स में आती है. तो इसी वजह से जो ट्रिलिंग के जो वर्क्स है या फिर फोकस है वो किन पे है, रोमांटिक एरा के राइटर पे है. जैसे अर्नोल्ड, वर्ड्सवर्थ, शेली, किट्स, जेन ऑस्टन, ये सारे जो राइटर्स हैं या जो पोइट्स हैं उन पे ही इनका फोकस है. और ट्रिलिंग का जो PhD वर्क था वो भी किस पे था, मैथ्यू अर्नोल्ड पे. मैथ्यू अर्नोल्ड को क्या बोला गया, लास्ट ऑफ रोमांटिक्स, मीन्स लास्ट राइटर ऑफ रोमांटिक एरा बोला जाता है. फिर जो फ्रॉयड की तरह ट्रिलिंग ने क्या किया, रिकॉग्नाइज किया द पेन दैट सेल्फ एक्सपीरियंस इन सोसाइटी. मीन्स हमारा जो खुद का एक्सपीरियंस है, जो हमारा खुद का जो पेन है सोसाइटी में और कल्चर में जो एग्जिस्ट करता है, उनको देखा और उनको कैसे एनालिसिस किया, साइकोलॉजिकली. अगर हम बात करें इन 1941, जो ये सारे के सारे वर्क्स है ये इंडिविजुअली पहले पब्लिश हुए थे, बाद में कंपाइल किया. तो पहला जो वर्क था ट्रिलिंग का वो कब पब्लिश हुआ, 1941 में, और उसमें फ्रॉयडियन आइडियाज़ को डिस्क्राइब किया. फ्रॉयडियन आइडियाज़ में मतलब जो फ्रॉयड के जो आइडियाज़ थे उनको डिस्क्राइब किया एज अ फ्रेमवर्क ऑफ हिज एसे ऑन वर्ड्सवर्थ्स इमोर्टेलिटी ओड. जो इमोर्टेलिटी ओड है उसमें फ्रॉयडियन जो आइडियाज़ हैं उनको शो किया. और वैसे ही 1945 में आर्ट एंड न्यूरोसिस है, ये 1945 में पब्लिश हुआ था फर्स्टली, तब भी इनमें फ्रॉयडियन आइडियाज़ को ही शो किया. इमोर्टलिटी ओड है वो क्या है, एक स्टोरी ऑफ ग्रोइंग अप एंड लॉस ऑफ इनोसेंस दैट इज़ कनेक्टेड विद द पासिंग ऑफ टाइम. कि टाइम के साथ में कैसे इनोसेंस ख़त्म हो जाता है. जैसे यहाँ पे एक फ्रेज आती है या फिर एक लाइन आती है कि चाइल्ड इज़ द फादर ऑफ मैन,
इमोर्टलिटी ऑर्ड में। तो एक चाइल्ड है वो कैसे फादर हो सकता है अपने ही फादर का, ऐसा नहीं हो सकता। बट दिस इज द इमेजिनेशन ऑफ वर्ड्सवर्थ, जहाँ पे एक डीपर मीनिंग है। डीपर मीनिंग ये है कि चाइल्ड होता है, बच्चा होता है, उसमें क्यूरियोसिटी होती है, उसमें इमेजिनेशन होती है, लेकिन जब जब टाइम ख़त्म होता है, टाइम पास होता है, तो उस टाइम पे क्या होता है, बहुत सारा सोसाइटी का बर्डन और जितना भी ज़्यादा जो रैशनैलिटी है वो आती जाती है, जिससे जो ह्यूमन माइंड है वो करप्ट होता जाता है और उसकी जो इमेजिनेशन है या वो थिंग क्या है, अनकॉन्शियस माइंड में चली जाती है। इसीलिए इस इमोर्टलिटी ऑर्ड में सो क्या किया है, लॉस ऑफ इनोसेंस को। अगर हम बात करें जो वर्क है, किड्स को बहुत इम्पोर्टेंट माना है इस अपोजिंग सेल्फ में। क्यों? क्योंकि किड्स हैं, किड्स की अगर हम पर्सनल लाइफ को देखें तो जहाँ पे बहुत सारा पेन था किड्स की लाइफ में, एंड ही डाइड एट द वेरी यंग एज, लाइक 25 ईयर्स ओल्ड व्हेन ही डाइड बाय ट्यूबरकुलोसिस। तो उस टाइम पे ही हैड सीन मैनी डेथ ऑफ हिज फैमिली मेम्बर्स, लाइक हिज फादर डाइड बाय ट्यूबरकुलोसिस, देन हिज मदर, देन हिज ब्रदर, एंड ही हिज बिलवर्ड left him means she broke up with him, उसने भी उसको छोड़ दिया। तो उसकी लाइफ में एक मेन मोटो नहीं बचा था जिसके लिए वो अपनी लाइफ जी सके। तो बहुत सारे जो थिंग्स थी उसकी किड्स की लाइफ में, बहुत ज़्यादा पेन था, सोरो था। इसीलिए उसकी जो लाइफ है, ट्रिलिंग ने साइकोनालिटिकल थिंकिंग से शो किया है, उसमें क्या है कि किड्स इज ट्रिलिंग्स टाइप ऑफ द अपोजिंग सेल्फ, कि ट्रिलिंग है उसके टाइप का ही है किड्स की जो लाइफ है, बाई वर्च्यू ऑफ द मॉरल एंड साइकोलॉजिकल स्ट्रेंथ विद विच ही फेसेज हिज डेथ। जब उसने अपनी डेथ फेस की थी, मीन्स अब यहाँ पे अगर हम देखें किड्स के वर्क को देखें एंड प्लस उसके लेटर्स जो किड्स ने अपने ब्रदर को लिखे थे बहुत सारे, दैट इज़ द इम्पोर्टेंट वन, जहाँ पे हमें रीड करने के बाद में हमें ऐसे पता चलता है कि किड्स पोएट क्यों था, चोजन बाय लाइफ, मींस लाइफ ने उसको ये चोज करवाया पोएट, और जबकि वो क्या था, बहुत ज़्यादा इमेजिनेटिव था। इसी वजह से उसने लेटर्स लिखे अपने ब्रदर को, और वो लेटर क्या है, उनको प्रेज किया गया, एंड देन जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म है उनमें भी उनको एनालिसिस किया जाता है किड्स के वर्क को। अगर हम बात करें जो हेनरी जेम्स है, उसका वर्क द बोस्टोनियन, वो कब पब्लिश हुआ था, 1953। मींस ट्रिलिंग ने क्या किया था, इस पर एक ऐसे लिखा था बोस्टोनियंस पे, वो क्या है, बोस्टोनियन क्या है, एक ट्रेजिक कॉमेडी है जिसमें पॉलिटिकल थीम है। करेक्टर्स कौन कौन है, बेसिल रैंसम है, ओलिव चैंसलर है, वेरेना टेरेंट है, जिसमें फेमिनिस्ट थीम है प्लस कंजर्वेटिव थीम्स है, टू थिंग्स है जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन कंजर्वेटिव्स एंड फेमिनिज्म। तो यू हैव टू रीड इट, मीन्स बोस्टोनियन जो वर्क है हेनरी जेम्स का, एक बार आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसके बाद में आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी कि ट्रिलिंग क्या बोलना चाह रहा है। तो ये क्या है, ट्रिलिंग यहाँ पे इंटरप्रेट करता है जेम्स के सटायर ऑन फेमिनिज्म एज एन एक्सप्रेशन ऑफ इंटेंस सेक्सुअल एनर्जिटी, मींस जो फेमिनिज्म और कंजर्वेटिव्स के बीच में, मींस जो वेरेना टेरेंट है वो क्या, किसको सिम्बलाइज करती है, फेमिनिज्म को, और जबकि जो बेसिल रैंसम है वो सिम्बलाइज करता है कंजर्वेटिव पार्टीज़ को, मींस उस टाइम के अमेरिकन कल्चर का जो थिंग था, मीन्स कंजर्वेटिव्स ज़्यादा थे, इस वजह से उसको सिंबलाइज करते हैं। तो उन दोनों के बीच में जो जितना भी सेक्सुअल एनर्जिटीज थी या फिर दोनों के अंदर कितना कॉन्फ्लिक्ट था, वो इसमें शो किया है। अगर हम बात करें जो वर्क है द पोएट एज हीरो, इस किड्स इन हिज लेटर्स, इसमें क्या है, यहाँ opposing self, Trilling said that in the history of literature, the letters of John Keats have an interest which is equal to that of their writer's principle of created work. Means वो interest देते हैं, या फिर जो writers हैं, means जो after Keats की जो writers थे वो क्या करते हैं, उनका एक interest रहा है किस पे, critical analysis में, किस पे,
किड्स के लेटर्स पे, तो वो ही यहाँ पे बताया है इस वाले किड्स इन हिज लेटर्स। देन अगर हम बात करें जो charm of the kid's letters comes from his conscious desire to live life in the heroic mood, कि जो kids हैं उसने जो अपने letters लिखे थे अपने brother को, उसमें क्या है कि एक conscious desire है kids की क्या करनी, live a life, क्योंकि उसने अपनी life में इतना सारा suffering और pain देखा था, वो एक peacefully life जीना चाहते हैं, वो ही यहाँ इसमें show किया है। अगर हम बात करें द फ्रेज, जो फ्रेज दिया था अपने लेटर में किड्स ने, वो था लाइफ इज अ वेल ऑफ सोल मेकिंग, मींस एक लाइफ है वो क्या है, वेल, वेल मतलब घाटी है, मींस एक डीप वेल है कि क्या करने का, सोल मेकिंग का, मींस जहाँ पे किड्स को बोला जाता है प्लेटोनिक बोला जाता है, क्यों, क्योंकि प्लेटोनिक अगर हम देखें वर्ड तो प्लेटोनिक को हम इस तरीके से समझ सकते हैं जहाँ पे फिजिकल अट्रैक्शन ना हो, फिजिकल लव ना हो, जहाँ पे सोल का, सोल से लव हो, मीन्स कहने का मतलब अगर मैं एग्जांपल दूँ तो राधा और कृष्ण का जो लव था, या फिर मीरा का कृष्ण के लिए लव था, भगवान कृष्ण के लिए, वो क्या प्लेटोनिक लव है, जहाँ पे फिजिकल लव की बात नहीं है, जहाँ पे बियॉन्ड लव की बात है, जहाँ एक्सट्रीम लव है, वो क्या है प्लेटोनिक होता है। किड्स किसको वर्शिप करता है, ब्यूटी को, वो कौन सी ब्यूटी है, ट्रूथ, ट्रूथ इज ब्यूटी, ब्यूटी इज ट्रूथ, दैट कोटेशन ही हैड यूज इन हिज वर्क्स, मीन्स जो पोइम्स है किड्स की, ग्रेसियन आर्न या फिर ला बेले डेम सेंस मर्सी या फिर अदर जो वर्क्स हैं उनमें उनको उस ब्यूटी को पर्सोनिफाई किया है किसने, किड्स ने। और जहाँ पे जो बर्नार्ड शो है वो क्या करते हैं, प्रेज करते हैं किड्स को, और वो किड्स को बोलते, किड्स की जो क्वालिटीज़ हैं उनको बोलते किड्स जेनियलिटी, हिज अफेक्शन फॉर हिज ब्रदर एंड सिस्टर इज़ अ डेफिनेटिव पार्ट ऑफ हिज करेक्टर, मीन्स जो किड्स की जेनियलिटी है वो क्या है कि जो अफेक्शन है अपने ब्रदर और सिस्टर को लेके, वो ही उसका एक करेक्टर है, वो ही क्या है उसके वर्क्स में देखने को मिलता है। अब अगर मैं प्लेटोनिक का एक डेफिनेशन बताऊं तो वो क्या है, ब्यूटी इज़ अब्सोल्यूट, मीन्स ब्यूटी क्या है, अब्सोल्यूट होनी चाहिए, मीन्स हर जगह आपको वही ब्यूटी दिखे, मीन्स नेचर में भी वही ब्यूटी दिखे। अगर हम बात करें मीरा, तो उन्होंने भगवान कृष्ण को क्या माना था, लॉर्ड कृष्ण को एज ए हस्बैंड, सो उनको हर जगह क्या दिखते थे, लॉर्ड कृष्ण ही दिखते थे, दैट इज़ द प्लेटोनिक लव, जहाँ पे सेपरेट सिंपल एंड एवरलास्टिंग यूनियन विद ट्रूथ, नॉट ऑफ कार्नल डिजायर, जहाँ पे कार्नल डिजायर नहीं हो, कार्नल डिजायर मतलब फिजिकल डिजायर नहीं हो। यहाँ पे ट्रिलिंग एक और वर्ड यूज करता है या फिर डिफाइन करता है, वो है नेगेटिव कैपेबिलिटी, क्योंकि नेगेटिव कैपेबिलिटी है ये टर्म किड्स ने अपने एक लेटर में दिसंबर 1817 में अपने ब्रदर को एक लेटर लिखा था, उसमें इसको डिफाइन किया था, और इसमें लिटरेरी क्वालिटी को डिफाइन किया, नेगेटिव कैपेबिलिटी मीन्स लिटरेरी क्वालिटी, व्हेन मैन इज केपेबल ऑफ बीइंग इन अनसर्टेनिटीज, मिस्ट्रीज, डाउट्स विदाउट एनी इरिटेबल रीचिंग आफ्टर फैक्ट एंड रीजन, वो क्या है नेगेटिव कैपेबिलिटी। कहने का मतलब है कि एक राइटर जब अपना वर्क्स लिखता है तो उसमें अपनी पर्सनैलिटी शो नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे किड्स है वो क्या करता है, प्रेज करता है किसको, शेक्सपियर को, शेक्सपियर को क्या बोला, एक नेगेटिव कैपेबिलिटी, क्यों, क्योंकि अगर हम शेक्सपियर के वर्क देखते हैं तो उसमें कहीं पे भी उसकी पर्सनैलिटी हमें शो नहीं होती, उनके करेक्टर्स में भी हमें शो नहीं होता कि शेक्सपियर कहाँ है, लेकिन ना ही हमें उसकी लाइफ के बारे में इतना पता है, ना ही वो किस टाइप के शेक्सपियर किस टाइप का था ये भी हमें नहीं पता होता, तो वो क्या है, वो एक परफेक्ट नेगेटिव कैपेबिलिटी है। वहीं पे जो वर्ड्स वेथ है उसको क्रिटिसाइज़ किया है किड्स ने, ये कहते हुए कि किड्स है वो क्या करता है, अपनी पूरी पर्सनैलिटी है, सब्जेक्टिविटी है, वो क्या है अपने वर्क्स में शो करता है, क्यों, क्योंकि अगर हम देखें जितने भी वर्ड्सवर्थ के वर्क्स हैं, डेफोडिल से लेके इमॉर्टेलिटी, और वो क्या है आई से स्टार्ट होते हैं, जो भी पोइम्स है वो आई से स्टार्ट होती है, जो क्या करती है सब्जेक्टिव थिंग्स को दिखाती है, मीन्स एक पर्सनैलिटी की, मीन्स वर्ड्सवर्थ क्या चाहता है, क्या इम्पोज करना चाहता है अदर्स पे, मे बी जो अदर्स जो रीडर है वो उससे ज़्यादा सहमत नहीं हो, एग्री नहीं हो, फिर भी
वर्ड्सवर्थ इम्पोज करना चाहते हैं उन पे अपने ओपिनियन को. सो यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं किड्स, दैट इज़ द नेगेटिव कैपेबिलिटी. इसका मतलब है बीइंग केपेबल ऑफ बीइंग इन अनसर्टेनिटीज, मीन्स यो केपेबल होना उन अनसर्टेनिटीज, जहाँ पे हमें कुछ नहीं पता हो, जहाँ पे सब कुछ डाउटफुल हो, वहाँ पे भी खुद को स्टेबल करे रखना, वही क्या है नेगेटिव कैपेबिलिटी. यहाँ पे बोला है जो ब्रदर थे, किड्स के ब्रदर थे, वो कौन कौन थे, जॉर्ज और थॉमस, उनको ही राइट किया गया था ये जो लेटर है. और इसमें एक क्वालिटी, इसका मतलब है क्वालिटी स्पेशली इन लिटरेचर दैट वेंट टू मेक अ मैन ऑफ अचीवमेंट. ये वो क्वालिटी है जो जो मैन है उसको कुछ अचीव करवाती है, अचीव करवाती है. मीन्स जैसे शेक्सपियर है, शेक्सपियर के वर्क्स को हम अभी तक पढ़ते हैं और उसको प्रेज करते हैं. क्यों? क्योंकि उसमें एक नेगेटिव कैपेबिलिटी है, जिसने क्या किया, यूनिवर्सल थिंग्स, यूनिवर्सल थीम्स को वहाँ फॉलो किया, करेक्टर्स वो लिए हैं जो शायद आज भी सोसाइटी में हैं. तो इस तरीके से नेगेटिव कैपेबिलिटी है. आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. जो किड्स हैं उसका इंटरेस्ट इन वॉट ही कॉल्ड द डार्क एंड ब्लडी क्रॉस रोड्स वेयर लिटरेचर एंड पॉलिटिक्स मीट्स. कहने का मतलब, ब्लडी का मतलब है ब्लडी क्रुएलिटी या वायलेंस से मतलब नहीं है, या मतलब है परेशानियों से मतलब है, एम्बेटल से मतलब है. ट्रीलिंग बोलते हैं कि जो लिटरेचर है वो, या फिर जो थिंग्स है, साइकोएनालिटिक क्रिटिसिज्म, वो क्या है, एक डार्क एंड ब्लडी क्रॉस रोड है, एक क्रॉस रोड है जहाँ पे लिटरेचर और पॉलिटिक्स दोनों मिलते हैं. इसके अलावा अगर हम बात करें इस वर्क की, लिबरल इमेजिनेशन की, ये क्या है, इट्स फ्रेम्ड एज अ क्रिटिक ऑफ पोस्ट वॉर पॉलिटिकल एंड सोशल एटीट्यूड. एक्चुअली गाइस मे बी दिस विल बी अ लॉन्गर वीडियो, सो आई विल make another video on this work. So have